सर्दियों के मौसम में खांसी जुकाम का होना तो आम बात है। तो चलिए आज हम इस वीडियो में खांसी जुकाम में किन चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए इसके बारे में बताएंगे। सबसे पहले आता है दूध। खांसी जुकाम में दूध का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, जिससे खांसी बढ़ जाने का खतरा ज्यादा रहता है। खांसी जुकाम में तली हुई चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि तली चीजें खाने से हमारा गला खराब हो सकता है और खांसी हमें और भी अधिक आ सकती है। इसके अलावा खट्टे फलों का सेवन नहीं करना चाहिए, जैसे संतरा, मौसमी, अमरूद आदि। अगर जानकारी अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट जरूर करें और इसी तरह हेल्थ से जुड़ी और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।